Hello everyone, hope you all are doing well. My name is Mauli and today we are going to discuss our poem 2 of Unit 1 which names The Raven and the Fox by Jean de La Fontaine. From the name of the poet only you can predict that the poet is from France, okay? He or she is a French poet, okay? So our name of the poem is The Raven and the Fox. Let me tell you what is the meaning of it. From the fox you know that it is an animal, okay? But what is the meaning of the raven? So the raven is basically Greek word which names, it is a Greek word for fox, for crow, okay? Greek word for crow is raven and fox is fox, okay? But in the poem only they have used one word called reynard, okay? Now this word came from France and it in English it means the fox. So you have to keep this thing in mind to understand the poem very clearly. What? That the raven is a Greek word which means crow, and the fox for fox France word, which one French word is used which is renard. Okay, sure. Let's dive into the poem. Before starting the poem we can see that one crow is here. You know the story, I guess. This is that one crow is there and one fox is there, and fox is known for its quality of very wittiness, okay? बहुत चालाक लोमड़ी जिसे हम कहते हैं वो, okay? And crow blind in pride के लिए बहुत famous है, right? And from the image you can say that crow के पास क्या है? एक morsel मतलब कि एक फूड का टुकड़ा, okay? And yes, so this is the picture given here, and first line says Mr. Raven was perched upon a limb. Okay, perched मतलब आके बैठना. Usually this word is used for specifically bird, okay? So perched मतलब आके बैठना. किस पे? Limb मतलब कि branch of the tree. Mr. Raven, crow एक ट्री की टहनी पे आके बैठे, and Reynard the fox looked up at him. Reynard the fox ने उनके सामने देखा. Exactly what is there in the picture. For the raven held in his great beak. क्यों देखा fox ने raven के सामने? For the raven held in his great big beak. क्योंकि उसके पास बीक में कुछ था, ओके? इसके लिए उसने देखा. क्या था? A morsel. Morsel का मतलब होता है food. मतलब कि हम बोलते हैं ना टुकड़ा, piece of food, okay? The fox would go far to seek. Seek मतलब पाने के लिए, okay? जो पाने के लिए fox था वो कहीं पे भी जा सकता था. Said the fox in admiring tones. Okay, we know लोमड़ी चालाक होती है और उसने अपनी वो चालाकी यूज की. उसने क्या किया? वो जो क्रो था उनको एडमायरिंग मतलब कि प्रेजिंग, प्रेजिंग टोन में क्या कहा? माई वर्ड सर रेवन यू आर अ हैंडसम बर्ड. इमेजिन कोई कौवे को बोल रहा हो कि आप बहुत ज़्यादा हैंडसम हो. सो वी कैन क्लियरली सी कि या तो उसका कोई उनका खुद का बेनिफिट है, उसके लिए वो ऐसा कर रहा है. सो उसने क्या बोला कि आप तो बहुत ही ज़्यादा हैंडसम बर्ड है. सच फेदर्स, आपके ये जो पंख है, वाह वाह. इफ़ यू वुड ओनली सिंग, पर आप अगर गाओगे, इफ़ यू विल सिंग, the birds of this woods would call you king. Woods here means jungle, okay? तो फिर ना यहाँ के मतलब कि हमारे जो जंगल है उसके सारे जो बर्ड्स हैं वो लोग तो आपको किंग का ही दर्जा दे देंगे. आपके फेदर्स इतने मस्त है, पर आप एक ही चीज़ में लैक कर रहे हो.
वो है गाना, आप गाओ, तो सारे बर्ड्स आपको क्या समझेंगे, किंग समझेंगे। ओके, चने के झाड़ पे चढ़ाने वाली कहावत सुनी होगी आपने, वो हो रहा है यहाँ पे। सो नेक्स्ट, व्हाट द रेवन इज सेइंग, द रेवन हु डिड नॉट सी द जोक। रेवन मतलब कि कौवा, जिसको पता ही नहीं चला कि ये कुछ और नहीं पर क्या है, जोक है। फॉरगेट दैट हिज वॉइस वाज जस्ट अ क्रोक, जो मतलब कि जो मेंढक की आवाज़ होती है, कौवे की आवाज़ होती है, जो उसको क्रॉक बोलते हैं, ओके, कर्कश आवाज़। ओके, उसकी आवाज़ और कुछ नहीं बट जस्ट क्रॉक। ओके, ही ओपन हिज बीक, उसने अपनी जो चोंच है वो खोली, इन हिज फुलिश प्राइड, यस, मूर्खता भरी हरकत की उसने, ओके, और अपनी चोंच खोली। एंड डाउन फेल द मॉर्सल द फॉक्स हैड आइड। ओके, ये हमारा एक फ्रेज है, फॉक्स हैड आइड मतलब कि नज़र होना। हम नहीं कहते कि इस पर मेरी कब से नज़र थी, ये चीज़ मुझे लेनी ही थी, लाइक दैट, आई हैड आइड ऑन इट, मतलब कि उसने वो अपनी चोंच खोली और जो मॉर्सल का जो टुकड़ा था वो नीचे गिरा जिस पे फॉक्स की नज़र थी। फॉक्स लाफ्ड, हा हा, एंड नाउ यू नो, इग्नोर स्वीट वर्ड्स दैट मेक यू ग्लो। वो हंसा और उसने बोला कि अब ना आप वो जो मेरे स्वीट वर्ड्स थे वो इग्नोर कर दो। प्राइड माई फ्रेंड इज रेदर अनवाइज। ओके, घमंड होना अपने आप पे, वो ही अनवाइज मतलब कि वो बहुत ही अच्छी चीज़ नहीं है, नॉट गुड। आई एम श्योर द टीचिंग इज क्वाइट अ सरप्राइज। ओके, सो व्हाट फॉक्स इज सेइंग कि मुझे विश्वास है कि आपको ये सीख याद रही होगी। ओके, आई एम श्योर दिस टीचिंग इज क्वाइट सरप्राइज मतलब कि आपको ये सारी चीज़ें शॉक लगी होगी कि कैसे आपका घमंड ही आपके पास की जो चीज़ें हैं वो भी आपसे छीन सकता है। ओके, सो नाउ वी विल डिस्कस rhyme scheme. What is rhyme scheme? Okay, you can notice that the last lines, okay, last word of one line, limb, him, beak, seek, world, bird, sing, king, उसमें से कुछ कुछ rhyme हो रहे हैं। Okay, so limb and him is kind of rhyming, तो उसको हम A नाम देंगे। This both lines has one name called A. Okay, beak and seek को हम B देंगे, word and bird को हम C देंगे, and sing and king को हम D देंगे। ओके, हमने नाम दिया है, बस अभी इतना ही याद रखो कि ये लाइन का नाम A है। ओके, अब हम समझते हैं व्हाट इज राइम स्कीम। तो आप देख सकते हो कि लास्ट के दो वर्ड है वो राइम हो रहे हैं, मतलब कि द साउंड ऑफ द वर्ड आर सिमिलर। अगेन आई एम सेइंग साउंड, नॉट द स्पेलिंग। ओके, सो साउंड इज सिमिलर, तो उसको हमने एक जैसा है तो एक नाम दिया विच इज ए। बीक सीक, साउंड सिमिलर है तो बी, वर्ड एंड बर्ड सी, एंड किंग एंड सिंग सो डी। तो उसकी राइम स्कीम क्या हुई, ए ए, बी बी, सी सी, डी डी। क्लियर? अगर अब आपको कोई भी पूछे कि राइम स्कीम कैसे पता करते हैं, देन प्रोनाउंस द वर्ड लास्ट टू वर्ड्स, दैट इज कॉल्ड राइम स्कीम। ओके, एंड यू हैव टू गिव सेम लेटर्स नेम, जैसे कि लिम्ब और हिम है तो उसको हमने सेम नाम दिया, वैसे आप राइम स्कीम बना सकते हो। लेट्स मूव एंड हम प्रैक्टिस करते हैं नेक्स्ट में। ओके, जैसे कि आपको यहाँ क्लियर है कि जोक क्रोक, जोक क्रोक, प्राइड आइड, नो ग्लो, अनवाइज सरप्राइज। आप देखते हो कि ये वर्ड्स के जो साउंड है वो सिमिलर है, जैसे कि जोक क्रोक तो उसको हम देंगे, लास्ट में हमने डी किया था तो इसको ई देंगे। प्राइड आइड एफ, ग्लो नो जी, अनवाइज सरप्राइज एच। ओके, so like this you can give rhyme scheme to any poem. Okay, पर ज़रूरी नहीं है कि हर बार ऐसा ही हो, for that you have to pronounce the word. Okay, जिसके sound similar है उनको same नाम दो, easy.
Okay, here our poem ends. Hope it is clear. The Raven and the Fox. And one moral you should take from this poem is, do not let the pride blind you. Thank you.